नमस्कार बच्चों, आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग 3 के पहले पाठ का आदर्श वाचन। पाठ का नाम है ध्वनि, जिसको आपको सुनकर और उसका अनुकरण करते हुए गाने का अभ्यास करना है। इस कविता को मैं आपकी हिंदी शिक्षिका लयबद्ध कर रही हूँ, तो इसका आप अनुकरण करें। कविता कुछ इस तरह से शुरू कर रही हूँ। अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, अभी अभी ही तो आया है। मेरे वन में मृदुल वसंत, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा हरे हरे पात, हरे हरे पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात। मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर, फेरूंगा नेत्रित कलियों पर, जगाए प्रत्युष मनोहर, जगाए प्रत्युष मनोहर। अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा पुष्प पुष्प से तंद्रालस, पुष्प पुष्प से तंद्रालस, लालसा खींच लूँगा मैं, लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत, अपने नवजीवन का अमृत, सहर्ष सींच दूंगा मैं, सहर्ष सींच दूंगा मैं, अभी न होगा मेरा द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है मेरे वे जहानन, है मेरे वे जहानन। अभी न होगा मेरा, अभी न होगा मेरा, अभी अभी ही तो आया है, अभी अभी ही तो आया है। मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा। मैं आपकी हिंदी शिक्षिका विजेता जादू। धन्यवाद।